आज की वीडियो में हम इस प्रॉब्लम पे बात करेंगे कि जो साउंड के साथ लिखा गया है कि देयर इज़ नो ऑडियो आउटपुट डिवाइस फाउंड, ठीक है। इस प्रॉब्लम पे हम बात करेंगे कि आखिरकार ये प्रॉब्लम आता क्यों है और इसका सही सॉल्यूशन क्या है। तो इसकी बुनियादी वजह जो है, ये प्रॉब्लम जो आता है इसकी बुनियादी वजह ये है कि जब हम नई विंडो कर देते हैं, न्यू विंडो इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। तो विंडो के साथ तमाम अपडेट्स लैपटॉप से ख़त्म हो जाते हैं और इस तरह जो जितने ड्राइवर हुए वो भी ख़त्म हो जाते हैं। तो जब वो ड्राइवर और वो तमाम ख़त्म हो जाते हैं, तो इसी के साथ ये जो ड्राइवर होता है साउंड का, वो भी ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो यही प्रॉब्लम की वजह है और इसका सॉल्यूशन यही है कि हम सिंपल सा विंडो बटन पे जाएंगे पहले और इसके बाद सेटिंग पे जाएंगे। सेटिंग के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ लिखा गया है अपडेट एंड सिक्योरिटी पे जाएंगे, ठीक है। और अपडेट एंड सिक्योरिटी के बाद यहाँ लिखा गया रिज्यूम अपडेट हो, या यहाँ लिखा गया होगा आपके लिए अपडेट हो, तो अपडेट पे क्लिक करेंगे। लेकिन इससे पहले आप अपने पीसी को इंटरनेट के साथ कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो कनेक्ट करने के बाद इस रिज्यूम अपडेट पे क्लिक करेंगे और ये खुद ब खुद अपडेट हो जाएंगे। इसमें तकरीबन आधा घंटा लग जाता है, ठीक है। और ये जब अपडेट कंप्लीट हो जाती है, ठीक है, तो आपका ये जो प्रॉब्लम है वो खुद ब खुद फिक्स हो जाता है।